हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूं वो एक कफ सायरप है। रिव्यू को करूं स्टार्ट, इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। तो आइए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसे सामने स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, जीट कफ फार्मूला है। यह एक कफ का टेबलेट है, सायरप है, सॉरी। जैसे कि देख पा रहे हैं आप, इसमें डाइफेनिल हाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट का सायरप है। और इसमें अमोनियम साइट्रेट भी, अमोनियम क्लोराइड भी है। यह एक कफ के लिए यूजफुल मेडिसिन है। इसके कंटेंट की बात करूं मैं तो इसमें डाइफेनल हाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंगली 10 mg है। अमोनियम क्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंगली 100 mg है और सोडियम साइट्रेट 60 mg है। इसमें कुछ कंटेंट ब्रोंकोडायलेटर है, कुछ कंटेंट म्यूकोलाइटिक है। कुल मिलाकर यह जो मेडिसिन है कफ और कोल्ड दोनों के केस में यूजफुल है। 60 ml की पैकिंग में उपलब्ध है। यह बड़ी पैकिंग में भी उपलब्ध है, यानी 100 ml में भी ये आती है। तो खांसी के लिए यह काम आती है, सर्दी के लिए, खांसी के लिए, बच्चों के लिए यूजफुल मेडिसिन है। और यह मेडिसिन एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा बनाया जाता है। एलेम्बिक एक जाना माना ब्रांड है। तो बच्चों के सर्दी जुकाम कफ वगैरह में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक जानकारी की बात आपसे शेयर करूंगा कि इसमें पैरासीटामोल नहीं है, यानी अगर किसी बच्चे को सर्दी जुकाम के साथ अगर बुखार भी आता है तो ये मेडिसिन उतना ज़्यादा यूज़फुल नहीं है। परंतु अगर किसी बच्चे को बुखार नहीं आता है, केवल सर्दी और खांसी है, तो इस मेडिसिन का बिल्कुल इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये बस एक छोटा सा वीडियो इसी टॉपिक पे है। वीडियो कैसा लगा आपको? वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें। तो अब तक के लिए बस इतना ही। किसी नए टॉपिक के साथ मैं फिर आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद।